पापा चलो बोरे को गाड़ी के ऊपर रखते हैं। 1 2। अरे पापा क्या कर दिया? अबे यार मेरा बेटा कल्लू कहाँ गया? अबे ये तो लुढ़क गया। अरे भाई बेटा सॉरी, वो ना गलती से हो गया थोड़ा। वैसे ना मैं तेरी बहुत केयर करता हूँ। चल तुझे आइसक्रीम खिलाऊंगा, इसको थोड़ा तेज तेज चला ले बेटा कल्लू। अच्छा पापा आइसक्रीम खिलाओगे? ये लो पापा। अबे क्या कर दिया? लुढ़क गए। बेटा कल्लू कहाँ है तू? पापा इधर हूँ मैं। अरे बेटा कल्लू ये क्या किया तूने? पापा तुमने तो बोला था गाड़ी का सांप बना दे।